क्या तुम्हें पता है कि जब हम किसी को उबासी लेते हुए देखते हैं तो हमें भी उबासी क्यों आ जाती है? तो देखो, जब साइंटिस्टों ने इस पे रिसर्च किया तो बहुत ही फुद्दू सा जवाब बाहर निकल कर आया। उनका कहना है कि हम इंसान बंदरों से ही मिलके बने हैं। तुम्हें तो पता ही होगा कि बंदर नकल कुछ ज्यादा ही करते हैं, तो ये नकल उनसे मिरर न्यूरॉन्स कराता है जो कि उनके दिमाग में प्रेजेंट होता है। अब जब हम सब बंदर से ही इंसान बने हैं तो कुछ तो आदत रही जाएगी। और ये चीज सिर्फ उबासी लेने के लिए अप्लाई नहीं होता, बल्कि अगर कोई हंसता है तो तुम्हें भी हंसी आ जाती है, या कोई इमोशनल बैठा रहता है तो तुम्हें भी उसे देखकर दुख होता है। तो साइंटिस्टों ने एग्जैक्ट आंसर तो नहीं दिया, लेकिन हाँ, ये थ्योरी उन्होंने सबके सामने रख दी।